अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरे ब्राइडल मेहंदी का फ़र्स्ट ऑर्डर है और मैं घर से निकल गई हूँ। उसके बाद मैंने ट्रेन पकड़ ली थी। देन वहाँ पे ऑलमोस्ट लोकेशन पे पहुँच गई थी गाइस। वहाँ से मैंने फिर अपने लिए रिक्शा लिया। देन मैं फ़ाइनल लोकेशन पे पहुँच गई। उसके बाद मेरे क्लाइंट्स मुझे लेने आए थे, मुझे बहुत अच्छा लगा। उसके बाद मैंने थोड़ा सा फ़ोटोशूट किया एंड ये फ़ाइनल लुक है गाइस। मेरी क्लाइंट को मेरी ब्राइडल मेहंदी बहुत पसंद आई माशाल्लाह से। ये कंप्लीट करने के बाद मैं घर के लिए निकल गई गाइस। अल्लाह हाफ़िज़।